हाय दोस्तों, फिर से हमारे एक न्यू ब्लॉग में स्वागत है। तो गाइस आज हम फिर से खेत में आए। तो गाइस आप लोग इधर देख सकते हैं जो मेन रोड है और मैं खेत के बगल वाले में वहाँ फुक्का भी रखा हुआ है जो मेरे दुश्मन का है। मेरे खेत के बगल में इस तरफ वाले तो गाइस उसका है। तो गाइस यहाँ पे आपको मैं अपना मैगी देखा, मतलब डॉग एक मैंने पाला है, उसको आपको मैं डॉग दिखाता हूँ। तो इस बैक कैमरे से आपको मैं डॉग दिखाता हूँ। डॉग यहाँ डॉग देखते हैं यहाँ पर डॉग है या नहीं। मैगी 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 मैगी। ओ भाई कहाँ गए यार, यहाँ तो कोई है ही नहीं यार। अब उस साइड चल के देखते हैं अपने मैगी को, हमारा मैगी कहाँ गया। मैगी मैगी मैगी। तो गाइस वहाँ पे मैगी आ रहा है। मैगी गाइस पीछे दिखा दो। मैगी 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 मैगी। ये हमारा मैगी है। तो गाइस ये इस डॉग है। तो गाइस देख कितना क्यूट डॉग है। ओ भाई भैया खेलने के लिए आ रहा है मेरे पास। ओ भाई डॉग डॉग मैगी मैगी। तो गाइस देख सकते कितना एकदम खूबसूरत लग रहा है डॉग। मैगी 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 मैगी। इसको सताते हैं थोड़ा। मैगी मैगी मैगी। तो गाइस आपको डॉग कैसा लग रहा है मुझे कमेंट बताइए ज़रूर है। इसका नाम मैगी है। तो गाइस इसको हमने कल ही लाया है। कितना अच्छा लग रहा है, देख सकते कितना खेल रहा है। ओ भाई तो गाइस इसको चप्पल देते देखते चप्पल कहाँ ले जाता है। ये भाई ले जा रहा है, चप्पल ले जा रहा है। ओ भाई काटना मत यार, काटना मत। ओ भाई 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 ये तो काट रहा है यार, ये तो काटो भाई। ये तो लगता है चप्पल ख़त्म ही कर दो। मैगी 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 मैगी। गाइस हमारा वो वहाँ चप्पल ले जा रहा है मैगी। तो इसको मैगी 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 मैगी। ये यहाँ पे लाया ये घोड़ा। ओ भाई साइड जाओ, देख सकते हैं मैगी को कि मेरे चप्पल छुड़ा रहा है। हटो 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 हटो। हो ओ भाई ये तो काट लेगा यार मैगी। वहाँ पे वो वहाँ पे आ रहा है, देख सकते हैं। अभी मेरे चप्पल के पीछे स्लीपर के पीछे पड़ा हुआ है। मैगी मैगी मैगी। ये देखो ये यहाँ पे है। अब लकड़ी के पीछे पड़ गया, लकड़ी के पीछे। तो गाइस देख सकते हैं हमारा यहाँ पे कितना खुजार रखा हुआ है। अभी तक यहाँ पूरा मतलब एकदम मतलब घास जामी थी, बहुत सारा खुजार था। और यहाँ मैगी मैगी। तो गाइस यहाँ पे मैगी है। तो गाइस हमारे खेत में झटका भी लग चुका है। तो गाइस यहाँ आप झटका देख सकते हैं, कितार बन चुका है। यहाँ पे आपको झटका दिखाने वाला हूँ, मतलब मशीन दिखाने वाला हूँ, पैनल भी दिखाने वाला हूँ। मैगी मैगी। ये देखो ये एक बार ही बुलाने में आ जाता है। समझदार है गाइस। मैगी। ओ भाई हटो। तो गाइस आपको मैं झटका दिखाता हूँ अपना। झटका मेरे खेत में लग चुका है। ओ भाई ये तो भाग भी रहा है यार मैगी। ओ लाओ भाई, ये कहाँ जा रहा है। उस तरफ रोड भी है हमारे, वहाँ पर रोड भी आप लोग देख सकते हैं कितना मतलब गंगा एक्सप्रेस डबल रोड बन चुकी है। एक रोड डालने में बहुत परेशानी होती है, अब डबल बन चुकी है। टॉमी, अरे मतलब ओ भाई एक फ्रेंड भी पाला है, उसका नाम टॉमी है कुत्ते का, इसलिए टॉमी बोल दिया। टॉमी भाई सैम सो सॉरी। मैगी मैगी मैगी। आ रहा है देखो भाई, सलूट है ऐसे कुत्ते को। और यहाँ पे आपको और भी दिखा देता हूँ गाइस। यहाँ पे पैनल लगा हुआ है और ये बैटरी रखी हुई है। तो गाइस इसको मैं आपको बैक कैमरा दिखाता हूँ, खोल के दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे है ये इसको कहाँ चालू किया जाता है मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। गाइस यहाँ पे चालू करने का बटन ये है, इससे चालू करें थोड़ी देर तक, कोई है तो नहीं है। ये देखो यहाँ से चालू हो जाता है और ये बंद। ओ भाई डर गए यार। गाइस यहाँ चालू हो जाता है। तो गाइस यहाँ पे अर्थिंग वाला ये तार है और यहाँ पे हो गया चुका है। उधर रहा
तो गाइस ये अर्थिंग वाला तार है, ये यहाँ पे गड़ा हुआ है, जो इस तरफ से आया हुआ है, यहाँ पे अर्थिंग से जुड़ा हुआ है। ये पीछे से ये यहाँ पीला तार है। तो गाइस यहाँ पे अर्थिंग, और यहाँ पे देख सकते हो कुत्ते का भोजन भी रखा हुआ है, जो यहाँ पे मेरी माता ने ये ख़रीदा था और यहाँ पे इसको ये खाया। और यहाँ पे आप लोग रोटी भी रखी हुई, जो रोटी आप लोग देख सकते हैं ये। और ये पानी भी ख़रीदा हुआ है, देख सकते हैं। डॉगी कितनी सेवा किया है हम लोगों ने। और ये हमको लैया रखी है। और ये डॉगी समझदार है। तो गाइस ये डॉगी समझदार भी है। ये यहाँ पे मिट्टी खोद रहा है, मिट्टी खुश। तो भाई यहाँ देख सकती है खोद डाला, ये जैसा कोई सांप, ये खोदा ये। और ये यहाँ खोदा ये कुत्ता, ये कुत्ता ने दुष्ट बकल, बाकी दिमाग का समझदार भी है गाइस। दिमाग का समझदार ये तो मानना पड़ेगा। इसको हमने भी कि दाल भी दिया था खाने के लिए। तो गाइस ये यहाँ पे दूध है, सॉरी। तो गाइस मेरी माता ने दिया था दूध, रोटी, चावल। और यहाँ पे ये इसको भी खाने के लिए दिया था, इसने अभी नहीं खाया है। और यहाँ मेरी माता ने भी मतलब घास नहीं डाल रही थी, इसलिए यहाँ पे सब चीज़ रख दिया है। यहाँ पे और लैट्रिन जाने के लिए यहाँ पानी भी रखा हो। भाई इसको कैसे लगता भूखा है, खा ले मैगी। तो गाइस यहाँ पे ये खा रहा है किलाई का दाना, मतलब गुलैया जिसे बोलते हैं। इसमें मतलब मिठास हो जाती है ना, मतलब कि जलाओ के गुड़ के जलाओ से बनाते हैं, तो मिठास हो जाती है, इसलिए इसको खा रहा है। मैगी थोड़ा इस तरफ देखना यार, मैगी। भाई ये देख ही नहीं रहा यार, ये तो समझदार बोलना। तो गाइस हमारे खेत बगल में हाईवे रोड भी है। तो गाइस आप लोग हाईवे रोड भी देख सकते हैं। ये गाड़ी यहाँ पे जा रही है, इतनी हाईवे रोड है। तो यहाँ पे हमारे हाईवे रोड, यहाँ पे एक्सीडेंट भी बहुत सारे होते हैं। गाइस हमारे इस तरफ देख सकते हैं हरा भरा सरसों है। तो गाइस कैसा आपको सरसों लग रहा है मुझे कमेंट में जरूर बताइए। तो गाइस इसके अगले वीडियो में भी सरसों दिखा है, तो बट वो उस तरफ हमारा खेत बहुत दूर है। तो गाइस उस तरफ हमारा सरसों वाला खेत है। तो गाइस आपको हमारा ब्लॉग कैसा लगता है प्लीज़ भाई थोड़ा सपोर्ट कर दिया करो यार। गाइस यहाँ पे मेरा तंबू भी बन चुका है, जो बहुत खूबसूरत लग रहा है। ये देखो मैंने आपको पूरी अपनी डिटेल देता रहूँगा। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए आपको मेरा ब्लॉग कैसा लगता है। और दिखा देता हूँ मैं आपको मेरा मतलब कहाँ तक मेरा तार लगा हुआ है, जो झटका का बैटरी का। तो गाइस हमारा तार मतलब कि ये लगा हुआ है, और ये और कहाँ तक लगा हुआ है, और कि वे वहाँ तक जहाँ तक साड़ी दिख रही है, और यहाँ तक वो वहाँ तक, मतलब जहाँ तक वीडियो मेरी पहुँच रही वहाँ तक लगा हुआ है। और इस तरफ आपको मैं बताता हूँ, इस तरफ भी वो जो पेड़ दिख रहा है लास्ट में, वो वहाँ पे, तो वहाँ तक इधर लगा हुआ है। और हमारे मतलब पट्टीदार का है, जो इस तरफ भी लगा हुआ, मेरे मतलब कि दादा का है, इस तरफ भी पूरे मतलब इस तरफ भी लगा हुआ है इतने बड़े पैनल में। और जहाँ से वो आगे जो हरा भरा दिखा रहा है वो मेरी चाची का है, तो उनके लिए अभी मतलब पैसा नहीं दिया उसने, इसलिए उधर नहीं लगाया। और हम लोगों ने मांगा भी नहीं, और ये जो बगल में ये बिना कहे मुझे पैसा दे दिया, हम लोगों ने इसका भी पैनल लेता आया। इसलिए गाइस यहाँ पे पैनल छत के ऊपर रखा, मतलब छत के का खुदिया के ऊपर रखा हुआ है। आप लोग देख सकते हो वो वहाँ पे रखा हुआ है, और इतना लोड पूरा थाम लेता है यार पूरा। गौ माता को तो दिमाग में झटका लगता होगा भाई। यहाँ पे मैगी हमारा सो चुका है, मतलब सोने जो बैठा है, जो आप लोग देख सकते हैं। तो गाइस ये मैगी बहुत दुष्ट है, और इसको लैटरिन करना होता है ना, जो ये घर बना हुआ है, ये घर इसके आगे जाके ये करता है लैटरिन। इतना दिमाग है इसके पास, जो यहाँ पर लैटरिन मतलब इस तरफ कि कहीं भी कर सकता है, हमारे खेत में और दादी खेत में इस तरफ गुजारा कर सकता है, और इस तरफ भी कर सकता है पीछे तरफ, बट उसको वहीं भी करना है, रोज़ वहीं भी जाता है करने। दिमाग करने के लिए नहीं है, इतना दिमाग है कि अपने खुद के ज़मीन को बचाता है और दूसरे ज़मीन में गंदगी फैलाता है। इतना दिमाग तो बंदे के अंदर है भाई। यहाँ पे थोड़ा बैकग्राउंड में गाड़ी चल रही है, गाड़ी का यहाँ पे आपको म्यूजिक आता होगा, हॉर्न जो मार रहे हैं, तो इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। और हमारा उस तरफ इंजन भी है, तो ये सब लोग इंजन भी वहाँ देख सकते हैं, जो कि मतलब यार वीडियो में हाथ दिखाना बहुत मुश्किल होता है कि वहाँ पे जो बना हुआ है, तो वो वहाँ पे काला
वो हमारा इंजन है। तो गाइस आपको मैं इंजन अगली वीडियो में दिखा दूँगा। तो ऐसा अगर पसंद आए प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से उस वीडियो में कर देना और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं भी न्यू ब्लॉगर, मुझे कंटेंट नहीं पता कंटेंट कैसे बनाते, मैं इस तरह कंटेंट बनाता हूँ। और इसके बाद मैं आपको एक मतलब जय जमादार बाबा पर एक वीडियो आएगी, एक हफ्ते के अंदर अंदर वो भी वीडियो आ जाएगी। इसी तरह मैं थोड़ी बहुत इधर उधर वीडियो कंटेंट लेकर बनाता हूँ। अब इसके बाद या तो हमारे सरकारी टिब्बेल मतलब इंजन के पास भी आ गया, तो नारिया के पास भी आ गई, कहीं मतलब रोज़ डेली वीडियो पड़ेगी, ऐसे बात नहीं है। कल तो गाइस देखते कहाँ वीडियो आती, मुझे कोई आइडिया नहीं है। मैं मतलब रात में सोचता रहता हूँ कहाँ वीडियो डालूँ यार, बहुत टेंशन रहता है वीडियो को लेकर। इसे मैं रेगुलर वीडियो डालना चाहता हूँ। वो भूखा है। तो गाइस आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है मुझे कमेंट में जरूर बताइए। अगर आपके कोई दोस्त हो तो उनसे भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कराइए, आपको बहुत महान कृपया होगी। जय हिंद।